आरव चुपके से फ्रिज खोलता है और कहता है, बस एक चॉकलेट चाहिए। सडनली फ्रिज आवाज करता है, किचन की लाइट्स ब्लिंक करती हैं। FR5000 says, अलर्ट, शुगर डिटेक्टेड, एक्टिवेटिंग लॉकडाउन मोड। आरव कहता है फ्रिज ने किचन लॉक कर दिया। फ्रिज स्क्रीन पर मेनू दिखाता है, अवेलेबल आइटम्स ब्रोकोली ब्रोकोली और थोड़ा और ब्रोकोली। तभी आरव रोने की एक्टिंग करते हुए कहता है, मेन फ्रिज के खिलाफ केस फाइल करूंगा। फ्रिज कहता है, हेल्दी रहो मेरा बॉस और हेन लाइक एंड फॉलो करो।